प्राइमरी कॉफ हेडेक, ये खांसी बोलते सो वो की होता सो बाहर से क्या भी एक चीज हमारा लंग्स के अंदर जाने ट्राई करे तो हमारा आंग उसे रिजेक्ट करेगा, तो कैसा वो लंग्स के अंदर से हवा सब भी फोर्सफुल होकर बाहर जाएगा, वो हमें खांसी बोलते सो। कौन से भी पेशेंट को खांसी कंटिन्यूस को है तो जरूर उनको सर दर्द भी रहेगा। ये बहुत सिंपल चीज हो, इसके वास्ते एक सेपरेट वीडियो उठाको समझाना को क्या भी नहीं। वैसा देखो तो मैं की ये वीडियो डालिया हूं, तुम्हें ये वीडियो कंप्लीट हो देखे तो तुम्हें मालूम होगा इसका इंपॉर्टेंस क्या करको। अब खांसी को तो क्या समझाया, अब खांसी से सर का दर्द आता, इसमें दो रकम का सर का दर्द है। खांसी आको आता सो दो रकम का है, उसे एक प्राइमरी कॉफ हेडेक भी, अब एक सेकेंडरी कॉफ हेडेक भी बोलेंगे। प्राइमरी कॉफ हेडेक में एक रीजन क्या भी नहीं, इन्फेक्शन नहीं, क्या भी नहीं, आदमी नॉर्मल है, जल्दी में खांसी बढ़ता, कंटिन्यूस खांसी रहने से उनको सर दर्द भी आ जाता, ये प्राइमरी। तो ये कब भी खांसी बढ़ते ही सर दर्द की आता का तो सर के अंदर प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ को वो प्रेशर जरा ब्रेन का जरा एरिया में प्रेशर बढ़ को जरा चेंजेस ले लगाऊंगा, उसको से सर दर्द होता है। अब सेकेंडरी कॉफ हेडेक, तो इसमें सर दर्द आने का नहीं तो खांसी आने का रीजन है, क्या रीजन, कांति भी एक इन्फेक्शन रहेगा, नाक में हो सकता, नाक का पिच्चे हो सकता, गले में, टॉन्सिल्स में, साइनस में, फायरिंग्स में, ब्रोंगस में, ब्रोंगाइटिस, लंग्स में कहां हो तो इन्फेक्शन आ सकता, इसमें से खांसी होगा और खांसी कंटिन्यूस भी कर सकता। रिफ्लेक्स पेशेंट्स को भी खांसी हो सकता, एलर्जी पेशेंट में हो सकता, सांस लेना होता नहीं से पेशेंट को, वीजिंग पेशेंट, ब्रोंगियल पेशेंट को खांसी शुरू होकर वीजिंग शुरू होता सो। पर वैसा ये पूरा खांसी आने का रीजन, तो खांसी कंटिन्यूस को खड़े तो ऐसा हेडेक आ सकता। अब ये सब भी आराम से हमें ट्रीट कर सकते, वो 5 दिन 7 दिन में नॉर्मल हो जाएगा, प्रॉब्लम वो नहीं। सेकेंडरी कॉफ हेडेक में ब्रेन में 2-3 रीजन है। एक क्या का तो ब्रेन का अंदर है सो खून जाता है, ट्यूब आर्टरी बोलेंगे, वो आपको बड़ा हो जाता है, उसे एन्यूरिज्म बोलते। वैसा ब्रेन का पीछे की तरफ पोस्टीरियर फोसा बोलेंगे, वहां कैंसर शुरू होता है, ये भी सेकेंडरी कॉफ हेडेक में आता है। तब ऐसे कंडीशन में क्या होगा, पेशेंट को काम भी एक इन्फेक्शन नहीं रहेगा, जर्रा कहती इन्फेक्शन आपको गया रहेगा, हम तो खांसी छुड़ूंगा नहीं, खांसी रल्लो को रहेगा, बड़लो को जाएगा, सर दर्द संभालने होगा नहीं, कब तक उन्हें खाई करना के भी चांसेस है, ये स्टेज तक जाना छोड़ना नहीं, ये नेग्लेक्ट करना होगा नहीं, छोड़ डाल तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो मैं सिंपल होको बोले सो चीजों को पूरा इन्वेस्टिगेशन क्या भी टेस्ट पर उठाना को नहीं, कब तो भी 5 जरूरत से ज्यादा खड़े तो एक छोटा ब्लड टेस्ट है, कब से भी एक एक्सरे, एक्सरे में क्या डाउट हो तो सीटी स्कैन मैक्सिमम उससे होगा, दवा शुरू कर देंगे। अब ये 5-7 रोज से ज्यादा खड़े तो हमें कैसे ट्रीट करेंगे, तो एक एंटीबायोटिक कोर्स के साथ एक कॉफ सिरप भी देंगे। वो कॉफ सिरप कॉफ एक्सपेक्ट्रेंट हो सकता, सप्रेसेंट हो सकता। एक्सपेक्ट्रेंट को तो बलगम है सब्जियों को देता सो, सप्रेसेंट बोलते सो बलगम नहीं सो ड्राई कॉफ के पेशेंट को देते सो। तो ये कॉफ सिरप का साथ तुम्हें स्टीम इनहेलेशन भाप पकड़ तो अच्छा, और उसका साथ में गले में यदि प्रॉब्लम है तो, दर्द है तो, निगलना होता नहीं तो वहां के इन्फेक्शन जाने वास्ते गार्गल भी करना, कुली करना। वो नमक का पानी हो, खाली पानी हो सकता, नमक का पानी हो सकता, नींबू का पानी हो सकता, टर्मरिक पानी हो सकता, तुलसी लीस पानी हो सकता, नहीं तो नीम का पानी हो सकता, कौन सा है तो भी तुम्हें 30 सेकेंड गागल करना, कुली करना, ऐसा 2-3 बार करको थूक डालना। उसके बाद आधा घंटा 1 घंटा क्या भी पीना नहीं, क्या भी खाना नहीं। ये जाते कंटिन्यूस कॉफ होकर हल्लो को रहे तो ये हैबिट होकर बदलने चांस है। तब क्या करना, ये खांसी शुरू होने का पहले जरा गर्म पानी पी लेना, तो फ्लास्क में जरा पानी रख डालना, खांसी आना शुरू होता हो तो जरा गर्म पानी पी लेना। अभी 2-3 चीज साथ बोल देता हूं। ऐसा खांसी हल्लो को है तो तुम्हें रोज को एक बार तो भी हनी आधा चम्मच पिए तो अच्छा, एक नेचुरल हेर्बल रेमेडी बोलता हूं। वैसा नहीं को तो गार्लिक मिलेगा,
वो गार्लिक का एक छोटा पीस काटो को चबा को निकले तो भी गला में भी नीचे का पार्ट को भी अच्छा सूतनिंग मिलेगा, ये भी अच्छा। अब स्मोकिंग है सो अध्ययन को स्मोकिंग स्टॉप करना, उनका फ्रेंड्स पर स्मोकिंग करते हैं तो उनका साथ जगह खड़ना नहीं, स्मोक ज्यादा है उससे में खड़ना नहीं, वो अवॉइड करना। तुम्हारा खाना बैलेंस करना, ऑयली फूड से अवॉइड करना। एलर्जी ऐसा पेशेंट को एलर्जी क्या मालूम है तो वो अवॉइड करना। ठंडा की है तो वो रूम में ठंडा की है तो एयर कंडीशन में अवॉइड करना, जर्रा गर्मी होना उसको वास्ते। फैन के नीचे पड़ को सोना नहीं, सोते ही बेड तकिया रखो सोना, तब सर जर्रा ऊंच करेंगा तो खांसी को जरा रिलीफ मिलेगा। एसिडिटी है तो एसिडिटी का दवा भी इसके साथ लिए तो अच्छा। तब ये खाली नहीं, कभी भी एलर्जिक कॉफ में एस्पिरिन कंटेनिंग फ्रूट खाए तो बढ़ेगा, तो ऐसा फ्रूट्स अवॉइड करना एलर्जिक पेशेंट है तो। ये एंटीबायोटिक कॉफ सिरप ऐसा कर को साथ इच्छे कभी भी NSL-16 को दवा मिलेगा, वो एक टैबलेट सुबह में एक टैबलेट रात में 2 खुद को खाए तो भी जरा रिलीफ मिलेगा। ये सब भी सेकेंडरी कॉफ का सिंपल इन्फेक्शन आया तो कैसा ट्रीट करेंगे कि वैसा कॉफ कंट्रोल करते ऑटोमेटिक हेडेक भी कंट्रोल हो जाएगा। हेडेक वास्ते ऑर्डनरी पैरासिटामोल कैल्पॉल डोलो खाए तो खाली बस, तो मेन हमको कॉफ ही कंट्रोल करना सो। अब सेकेंडरी कॉज में ब्रेन में है सो 2-3 रीजन में बोला, ये ट्रीट करते सो ENT नहीं, ये ट्रीट करते सो न्यूरोसर्जन। तो तुम्हें ऐसा क्या भी रीजन नहीं है, इन्फेक्शन का सोर्स काम भी नहीं है, खांसी खड़ता नहीं, खांसी ज्यादा है, हेडेक बढ़ को जाता, सर दर्द है, सर दर्द संभालने छोता नहीं, वॉमिटिंग भी है, ऐसा है का तो कितना जल्दी तुम्हें MRI स्कैन ठाको, कितना जल्दी न्यूरोसर्जन के सामने पहुंच को उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं कि उतना को अच्छा। कितना लेट होको तुम्हें जाते हैं कि तो ट्रीटमेंट भी उतना असर करेंगे नहीं। तो ये वीडियो सेकेंडरी कॉफ हेडेक को वीडियो डालने का रीजन क्या कहता हूं, ये इन्फेक्शन खाली नहीं, ब्रेन का क्या तो भी रीजन है तो भी ये हो सकता, तो बहुत लेट होकर जाना नहीं से, ये नेग्लेक्ट करना नहीं से जल्दी जाओ ट्रीटमेंट करो को बोलते हो तो ये वीडियो दिखदाल को ये भी एक रीजन बोल को समझना नहीं कि तो 99.9% भी सिंपल रीजन ही रंगा। कौन सा पेशेंट को इन्फेक्शन नहीं सो है कि उनको ये बहुत कम परसेंटेज अज्ञान कुछ ये इन्फेक्शन क्या भी नहीं है, फिर भी खांसी है, सर दर्द है, सो अज्ञान कुछ मैं सस्पेक्ट करेंगे, वैसा अध्ययन कुछ ये आने चांस परसेंटेज बहुत कम, तो ऐसा भी हो सकता आपको मालूम रहना, उसको से ये वीडियो। आदाब।